Good morning, dear students. Today I am here to tell you about a discuss the topic atmospheric reflection in class 10th science lesson number 11. So what do you mean by atmospheric reflection? Atmospheric reflection, we can say in the previous chapter I told you about the reflection. Reflection is the bending of light when it goes from one medium to another medium. And atmospheric reflection, when the reflection process takes place in our atmosphere, is known as the atmospheric reflection. Now the question comes in mind ki in the atmosphere we have the air. So in air is the single medium. How many mediums are there? Only one medium. So how the light can bend in the atmosphere, in the air, when it travels in the air? So the answer is that ki air is not uniform everywhere. अर्थ पे अगर आप देखें तो एयर एक जगह नहीं है. देर आर सम एरियाज वेयर आर द एयर इज हॉटर एंड देर आर सम एरियाज वेयर द एयर इज कूलर. तो जहां पे भी एयर हॉटर है कूलर है, वी हैव द डिफरेंट टाइप्स ऑफ डेंसिटीज. वी कैन से हॉटर एयर जो है वो आपके ऊपर रहती है, कूलर एयर आपके नीचे रहती है. व्हाई कूलर एयर नीचे? बिकॉज कूलर एयर इज द डेंसर है ज्यादा, और जो आपकी हॉटर एयर है वो रेयरर है, वो ऊपर रहती है. तो मैं कह सकती हूँ कि एयर के अंदर वी हैव द हॉटर एंड कूलर एयर. सो हॉटर एयर में वी कैन से द स्पीड ऑफ लाइट इज लेस एंड मोर सॉरी एंड वी कैन से हॉटर एयर मीडियम इज द ऑप्टिकली रेयरर मीडियम, इट हैज द लेस डेंसिटी. एंड द कूलर एयर इज द ऑप्टिकली डेंसर मीडियम इन विच द डेंसिटी इज मोर एंड स्पीड ऑफ लाइट इज लेस. So in air we have the different kinds of medium, we have the different types of optical density. This is due to the hotter and cooler air. So again, this is, I can say, this is the phenomena is known as the atmospheric reflection. So where you can see this atmospheric reflection? Have you seen the stars? आप लोगों ने जो stars को देखा होगा, जो stars हैं, they are very far away from our earth, बहुत दूर है अर्थ से, and they are the point source of light. वो point source of light है जो आपको दूर से देखते हैं. They can emit their own light. वो अपनी light को emit कर सकते हैं जिसे आप देखते हैं. अब stars में क्या है, कई बार आपको stars seems to be brighter, sometimes stars seems to be dim. कि आप कई बार आप देखते हो आपको स्टार ब्राइट दिखता है, कई बार आप देखते हैं तो स्टार्स आपको डिम दिखता है. दैट इफेक्ट इज नोन एज द ट्विंकलिंग इफेक्ट ऑफ स्टार. ट्विंकलिंग इफेक्ट ऑफ स्टार व्हेन द स्टार्स ब्राइट एंड डिम. अदरवाइज स्टार इज ब्राइट एंड डिम नहीं है, वो तो एक ही जैसा है, बट वो हमें ब्राइट एंड डिम दिखाई दे रहा है. अगेन दिस इज ड्यू टू द एटमोस्फेरिक रिफ्लेक्शन, क्योंकि स्टार की लाइट जो है वो एटमोस्फेयर से कवर होते हुए आपकी आइज तक पहुंच रही है. तो एटमोस्फेयर में वी हैव द डिफरेंट डेंसिटीज, कि समटाइम्स वो बेंड हो रही है, कभी वो बेंड नहीं हो रही, कभी वो बेंड ज्यादा हो रही है, कभी वो कम हो रही है. तो व्हेन इट बेंड्स मोर देन इट लुक्स सीम्स टू बी ब्राइटर, एंड व्हेन इट बेंड्स लेस देन इट सीम्स टू बी डिम. सो वी कैन से दिस इज द ट्विंकलिंग ऑफ स्टार इफेक्ट. दिस इज ड्यू टू द एटमोस्फेरिक रिफ्लेक्शन. इन आवर एटमोस्फेयर वी हैव द डिफरेंट ऑप्टिकल डेंसिटीज ऑफ एयर ड्यू टू द हॉटर एंड कूलर. This is the concept, and we can on this topic there are so many questions come in the exam. Like this question also comes, ki actual the star position that we have seen the star, they are not the actual position of the star. We are seeing the virtual position, we can say slightly above than the stars. Again, this is again due to the reason of atmospheric reflection. Suppose we are standing here, this is our eye, and this is the actual position of star. So light is coming from this. So light, this is the atmosphere, and we have the different optical density in this atmosphere. So light is bending, sometime bending more, sometime bending less, but light is bending when it is coming to our eyes, and many times it bends, every moment it is bending. So bending of light appears to, why bending of light? Again, this is due to the atmospheric reflection, and it looks like straight. जो हम इसकी जो straight line देखते हैं वो इस तरह से देखते हैं, ये bend होते हुए आता है, but it looks slightly above the horizon. In the same way we can say the actual sunrise, जो sunrise से पहले ही हमें 2 मिनट जो है sun पहले दिखाई दे जाता है. क्यों दिखाई दे जाता है? कि जैसे ये horizon है, यहाँ पे मैंने एक horizon बनाया, यहाँ पे हम horizon के ऊपर ही तो हम sun को देखेंगे, लेकिन जब sun horizon के नीचे है तो उसकी रिफ्लेक्शन, उसकी इमेज हमें पहले दिख जाती है. ये तो यहाँ पे आ रही है लाइट हमारी आईज तक, तो अब ये जब लाइट आ रही है, ये जो लाइट हमारी आईज तक आ रही है, ये एटमोस्फेरिक रिफ्लेक्शन कॉज कर रही है. यहाँ पे देखिए डिफरेंट लाइट आ रही है, दिस इज अगेन ड्यू टू एटमोस्फेरिक रिफ्लेक्शन. और यहाँ पे एक्चुअल पोजिशन हॉरिजोन पे हमें नहीं दिखाई दे रही, वो 2 मिनट पहले ही हमें दिखाई देगी. तो अगेन हम बोलेंगे दिस इज ड्यू टू द एटमोस्फेरिक रिफ्लेक्शन, कि एटमोस्फेरिक रिफ्लेक्शन से ये लाइट जो आ रही है तो इसमें बेंडिंग चेंज हो रही है. अब भी आप घर में भी अपना नॉर्मल भी एग्जांपल देख सकते हो. आप ग्लास लो, टम्बलर, ग्लास टम्बलर, उसमें आप पानी डालो और उसमें आप कॉइन डालो एक,
कोई भी कॉइन डालो तो आपको वो थोड़ा सा ऊपर नजर आएगा, एक्चुअल पोजीशन पे नहीं आएगा। वहां पे भी कौन सा प्रोसेस हो रहा है? रिफ्रेक्शन। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एटमोस्फेरिक रिफ्रेक्शन। आप पेंसिल डाल के देख लीजिए, पानी के आधे ग्लास में पेंसिल डालिए, आपको पेंसिल की भी कैसे डिफरेंट शेप नजर आएगी। वर्चुअल इमेज थोड़ी सी, मतलब वो ज्यादा मोटी नजर आएगी, आप उस पे भी करके देख सकते हैं। तो रिफ्लेक्शन से जो है वो वर्चुअल एक फॉल्स इमेज बन जाती है, एक्चुअल में चीज वहां पे नहीं होती। तो इससे रिलेटेड और आपके काफी सारे क्वेश्चन हैं, दैट कैन बी कम ट्विंकलिंग ऑफ स्टार एंड व्हाई द स्टार्स एक्चुअली दे आर नॉट पोजिशन, एडवांस सनराइज एंड डिलेड सनसेट, अगेन ऑल द रीजन इज एटमोस्फेरिक रिफ्रेक्शन वी कैन से। नाउ इफ यू से नेक्स्ट टॉपिक इज स्कैटरिंग ऑफ लाइट, व्हाट डू यू मीन बाय स्कैटरिंग ऑफ लाइट? स्कैटरिंग ऑफ लाइट मीन्स लाइट थ्रो इन रैंडम डायरेक्शन, रैंडम मीन्स इन एवरीवेयर, कहीं भी जा सकती है वो लाइट इज थ्रो इन रैंडम डायरेक्शन, दिस इज बेसिकली नोन एज द स्कैटरिंग इफेक्ट। सो वी कैन से टिंडल एक साइंटिस्ट था जिसने इसे डिस्कवर करा था, तो उसने क्या बोला था टिंडल ने, द स्कैटरिंग ऑफ लाइट बाय द पार्टिकल्स इन इट्स पाथ इज कॉल्ड द टिंडल इफेक्ट। कि लाइट स्कैटर होती है अपने पाथ से, वो क्यों स्कैटर हो रही है? क्योंकि बीच में पार्टिकल्स उसे मिले, तो वो पार्टिकल के साइज पे डिपेंड करता है कि वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट हो रही है, दैट इज नोन एज द टिंडल इफेक्ट, स्कैटरिंग ऑफ लाइट बाय द पार्टिकल्स इन इट्स पाथ। जैसे अब आपने देखा होगा एक क्लोज रूम है, उसमें बिल्कुल चारों तरफ से विंडोज डोर बंद है, एक छोटा सा होल उसमें ओपन है, उस होल में से अगर जो लाइट आ रही है वो लाइट जो आती है वो स्कैटर हो जाती है, फैल जाती है। वो क्यों फैल जाती है? अगेन वही टिंडल इफेक्ट, स्कैटरिंग ऑफ लाइट बाय द पार्टिकल्स। अब वो जो पार्टिकल का साइज है वो कोलाइड, अगर आपने 9th क्लास में पढ़ा हो तो वो साइज मिलते ही उसे वो स्कैटरिंग इफेक्ट करने लग जाता है। हर पार्टिकल के साइज पे नहीं होगा कि कोई बड़ा पार्टिकल का साइज है या जो बहुत छोटा है, दे डू नॉट स्कैटर द लाइट, ओनली दोज पार्टिकल इन बिटवीन द, मतलब इंटरमीडिएट साइज होना चाहिए, देन ओनली दे कैन स्कैटर द लाइट। 1-2000 नैनोमीटर के बीच में अगर होगा देन दे कैन स्कैटर द लाइट। अब हम पढ़ चुके हैं आपके पिछले, अभी मैंने आपको डिस्पर्जन इफेक्ट भी बताया था इन माई लास्ट वीडियो, कि व्हाइट लाइट जो है इट इज कंसिस्ट ऑफ द 7 कलर्स, व्हाइट लाइट 7 कलर से बनी हुई है। विब क्योर मैंने आपको सीक्वेंस बताया था, वॉयलेट की वेवलेंथ सबसे कम होती है, रेड की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है। तो टिंडल ने ये भी एक्सपेरिमेंट करा था, टिंडल ने बताया था कि जो व्हाइट लाइट जो 7 कलर से बनी है, जब हम उसे क्लियर लिक्विड से पास करते हैं और उसमें कुछ सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं, सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं जो हमें कंपैरेटिवली साइज का लेना है, तो वो जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स है दे स्कैटर द ब्लू कलर ऑफ द लाइट, जो लेसर वेवलेंथ, बिकॉज ब्लू कलर वेवलेंथ इज लेस देन द रेड कलर। द सीक्वेंस इज वॉयलेट टू रेड, द वेवलेंथ सीक्वेंसेस इंक्रीजेस, सो ब्लू कलर की उसने देखा कि लाइट स्कैटर होती है। तो वही चीज हम जो है अपने कि व्हाई डज द स्काई अपीयर ब्लू, इस स्काई जो है वो आपको ब्लू क्यों नजर आता है, वही इसमें हम सीक्वेंस बता सकते हैं कि जो व्हाइट लाइट है वो आपके 7 कलर से बनी है। अब एयर के अंदर पार्टिकल्स हैं जो कि शॉर्टर वेवलेंथ वाली लाइट को क्या करते हैं, स्कैटर कराते हैं, ब्लू कलर स्कैटर कराते हैं, जिसकी वजह से हमें स्काई जो है वो आपका ब्लू नजर आता है। We can say this light is. अब that depends upon the different, हमें white भी light नजर आती है, हमें sunrise के time पे reddish भी नजर आती है, sunset के same पे हमें red नजर आता है, noon के time पे हमें white color दिखाई देता है। तो वो सारे जो different colors आ रहे हैं, again this is due to the पार्टिकल साइज, डिपेंड्स अपॉन द कि हाउ मच लाइट इज स्कैटर्ड, दैट डिपेंड्स अपॉन द साइज ऑफ द पार्टिकल। क्योंकि बिना एक खाली प्लेन वाटर में से अगर आप लाइट पास करोगे वो नहीं स्कैटर होगी, अगर आप उसमें सॉल्ट डाल देंगे, सॉल्ट डाल के उसका सोल्यूशन बना देंगे, उसमें से लाइट पास कराएंगे तब भी नहीं होगी। वो स्कैटर कब होगी? जब वो पार्टिकल कोई ऐसा डाला जाएगा जिसका साइज कंपेरिजन, अब उसमें आप अगर स्टार्च पाउडर डाल देंगे उस पानी में और फिर उसमें से लाइट पास कराएंगे तो वो स्कैटर हो जाएगी, फैल जाएगी, उसको वो साइज कंपेरेटिवली मिल जाए। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट डिपेंड्स अपॉन द साइज ऑफ द पार्टिकल्स, कि वो किस पार्टिकल के साइज से पास हो रही है। तो वो अब अगर हम अपने एयर में बात करते हैं, एयर में वी हैव द डस्ट पार्टिकल ऑल्सो, वाटर ड्रॉपलेट पार्टिकल ऑल्सो, एंड वी हैव द गैसेज ऑल्सो लाइक नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन। तो जो एयर के अंदर डस्ट पार्टिकल्स हैं या वाटर ड्रॉपलेट्स जो है जो एटमोसफेयर के अंदर हमारे सस्पेंडेड है, वो क्या करते हैं, दे आर मच मतलब लार्जर देन द वेवलेंथ ऑफ द विजिबल लाइट, उनकी जो वेवलेंथ होती है वो लार्जर देन रेंज होती है, उसकी विजिबल लाइट से रेंज ज्यादा होती है इन डस्ट पार्टिकल और इसकी। सो व्हेन द व्हाइट लाइट कमिंग फ्रॉम द सन, जब वो इन्हीं लार्ज पार्टिकल्स पे आती है, इट गेट्स रिफ्लेक्टेड और स्कैटर्ड इन द डिफरेंट डायरेक्शंस, एंड वी कैन से द लाइट विल बी बिकम द सेम अपीयर्स टू बी व्हाइट। अगर लाइट, सन की लाइट इन डस्ट पार्टिकल से, कि दे आर बिगर इन साइज
एंड दे आर बिगर इन साइज एंड दे हैव द वेवलेंथ लार्जर देन द विजिबल लाइट. सो क्या होता है, इसमें वो व्हाइट की व्हाइट ही लाइट नजर आती है, इसमें कलर चेंज नहीं होता, वो स्कैटर नहीं करा पाते, राइट. उसके बाद दूसरे जो एयर की अगर हम बात करते हैं, एयर में हमारे गैसेस पार्टिकल्स भी हैं लाइक नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन. अब नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन का साइज जो है वो स्मॉल होता है, कंपैरेटिवली स्मॉलर देन द वेवलेंथ ऑफ द विजिबल लाइट. इनकी जो वेवलेंथ है विजिबल लाइट की वेवलेंथ से स्मॉलर होती है. सो जब सन इस इन पार्टिकल से जाता है तो जो लोअर वेवलेंथ की लाइट है दैट इज ब्लू कलर, वो है वो ज्यादा स्कैटर करता है बाय द एयर मॉलिक्यूल्स ऑफ नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन. और रेड कलर जो है वो हायर वेवलेंथ का है, वो बहुत ही कम स्कैटर होता है, ज्यादा जो कलर होता है ब्लू होता है. तो और जब इवनिंग तक होते होते वो ब्लू कलर जो है सारे स्कैटर्ड आउट होके खत्म हो जाता है, फिर वो रेड कलर जो आपको अपीयर नजर आता है वो रेड इसलिए आपको नजर आता है. तो जो लार्जर पार्टिकल्स हैं, डस्ट पार्टिकल, वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर, वो लाइट को क्या करते हैं, सेम ही व्हाइट ही रखते हैं, अपीयर्स टू लाइट सेम एज द व्हाइट. एंड जो एक्सट्रीमली मैन्यूट पार्टिकल्स है लाइक ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन, ये क्या करते हैं, दे स्कैटर द स्मॉलर वेवलेंथ लाइट, स्पेशली ब्लू कलर लाइट. तो वी कैन से कि व्हाई द स्काई इज ब्लू, तो वही स्कैटरिंग ऑफ ब्लू कंपोनेंट ऑफ द व्हाइट सनलाइट बाय द एयर पार्टिकल प्रेजेंट इन द एटमोसफेयर कलर ऑफ द स्काई इज ब्लू, कि जो ब्लू कंपोनेंट को उस व्हाइट लाइट में से स्कैटर कराते हैं एयर मॉलिक्यूल्स के मैन्यूट पार्टिकल्स आपके ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन. अब इसमें एक और भी आपका क्वेश्चन आता है कि इफ द अर्थ हैड नो एटमॉस्फेयर, अर्थ के पास अगर एटमॉस्फेयर ना होता तो हमें कोई भी ये ब्लू कलर ना होता, कोई भी स्कैटरिंग इफेक्ट ना होता, वो सिंपली हमें कलर कैसा दिखता, ब्लैक. तभी कहते हैं कि एक आपका क्वेश्चन भी है कि आउटर स्पेस, अगर आप इस अर्थ से बाहर निकल जाओ तो स्काई लुक्स डार्क डार्क और ब्लैक नजर आता है एस्ट्रोनॉट्स को जब बाहर से. क्यों नजर आता है, क्योंकि वहां पे जो बीच में एटमॉस्फेयर है वहां एटमॉस्फेयर है ही नहीं टू स्कैटर द लाइट, तभी उन्हें वो डार्क नजर आता है. तो कोई चीज का अगर कलर नजर आ रहा है किसी चीज में, वो व्हाइट लाइट में वो कलर्स हैं जो कि नजर आ रहे हैं, तो वो स्कैटरिंग इफेक्ट्स हैं. अगर किसी का कलर नहीं नजर आ रहा डैट मीन्स वहां पे स्कैटरिंग इफेक्ट ही नहीं हो रहा, वहां पे कोई एटमॉस्फेयर ही नहीं है टू स्कैटर द लाइट. सो दिस चैप्टर इज ओवर फॉर दिस. सो थैंक यू एवरीवन.